تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين والنصيحة، وكما قال الإسلام. یہ کتاب علامہ تھانی رحمت اللہ علیہ کی ترجمہ کردہ ہے، حضرت حاجی امداد اللہ صاحب نے حضرت تھانوی سے کہا کہ اس کتاب کا ترجمہ کرو، تو اصل کتاب تو ان کی ہے، شیخ ابن تاشقندری کی، بہت صاحب حقائق، اللہ تعالیٰ نے باقی علوم سے بھی ان کو نوازا تھا، ظاہری اعتبار سے بھی بہت بڑے عالم تھے، ان کی کتاب پہلے بھی ترجمہ کی جا چکی ہے، شیخ الحدیث صاحب کے اس میں بھی سنایا جاتا تھا، ہم نے بھی بہت سی نقل کیا ہے، یہ نئی کتاب ہے، یہاں پر اس سے بہت سنایا ہے ہم لوگوں کو، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو کہ فیوز و برکات سے مالا مال فرمائے، اس کے علوم و معارف سے بہر بر فرمائے، فرما رہے ہیں جاننا چاہیے کہ ذخیرہ رکھنا تین قسم پر ہے، اموال کا ذخیرہ رکھنا، مال جو لوگ رکھتے ہیں ان کی تین قسمیں، تینوں کے درجات کو بیان کیا، پہلے سنایا تھا سر، جاننا چاہیے کہ ذخیرہ رکھنا اموال کا تین قسم پر ہے، ذخیرہ رکھنا ظالمین کا، ذخیرہ ہی رکھنے کے لیے سب تمام فساد ہو رہا ہے، ذخیرہ ہی تو رکھنا، کہتے ہیں ذخیرہ رکھنا ظالمین کا، یعنی اموال کو، اللہوں کو، مالوں کو، اس لیے تاکہ اس سے غلط فائدہ اٹھائیں، اس لیے ذخیرہ رکھنا، اور ذخیرہ رکھنا مقتصدین کا، جو درمیانی لوگ ہیں، سب کی تفصیل کی ہے، اور ذخیرہ رکھنا سابقین کا، تین قسم کے مال کے رکھنے والے، تین قسم، یا تو ظالم لوگ ہوں گے، یا درمیانی لوگ ہوں گے، یا سابقین بڑے لوگ ہوں گے، رکھتے ہیں تینوں، انبیاء نے کچھ نہ کچھ رکھا ہے، صالحین نے رکھا ہے، لیکن انہوں نے کس طرح رکھا، ہم کس طرح رکھ رہے ہیں، ظالمین بھی اموال رکھتے ہیں اور سابقین بھی رکھتے ہیں، لیکن دونوں کے رکھنے میں فرق ہے، فرماتے ہیں ظالمین وہ لوگ ہیں جو ذخیرہ کرتے ہیں بخل سے اور دولت بڑھانے کو، امساک، دولت بڑھانے کو امساک کرتے ہیں، روکتے ہیں اس کو کہ دولت اس سے بڑھے گی، سامان جمع کر لیا ہے، کر لیا تاکہ اس سے دولت بڑھے گی، اس لیے، صرف اس لیے، شیخی بڑھانے کو اور فخر کرنے کو، ہمارے پاس اتنے اموال ہیں، اتنی جائیداد ہے، اتنی سواریاں ہیں، اتنے باغات ہیں، یہ گنانے کے لیے کہ ہمارے پاس اتنے ہیں، شیخی بات، سو ان لوگوں کے قلوب میں غفلت خوب جم گئی ہے، یہ لوگ، مال تو ہے لیکن غفلت بھی ہے دل میں، دل خالی ہے، اللہ کی یاد سے دل خالی ہے، دل میں صرف مال ہے، مال کی حوث ہے، مال کا حرص ہے، مال کی تما، اور ان کے نفور پر حرص غالب آ گئی، حرص ہی حرص ہے، مال ہی مال ہے، ان کی حرص دنیا سے فراغت پانے نہ دے پائے گی، ان کی حرص دنیا سے فراغت نہ پائے گی، ان کی ہمت دنیا کے سوا کسی طرف نہیں ہے، بس دنیا ہی دنیا، ان کی محتاجی ثابت ہے، اگرچہ ظاہر میں غنی ہوں، ظاہر میں غنی ہے لیکن دل کے اعتبار سے محتاج فقیر، محتاجی کی ترجمہ ہے مولانا، ہم کو نسبت اس کتاب سے مزید یہ ہوگی کہ ایک تو حضرت حاجی صاحب نے ترجمہ کرایا محتانوی سے، اور دوسرے خود یہ بہت مسلم بزرگ ہیں عطا اسکندری، بہت بڑے آدمی،
और मक्का मुकदमा में इसका तर्जमा किया था थारवी ने, तर्जमा करके दिखलाते थे सुनाते थे। उनके नफूर पर हिर्स गालिब हो गई, उनके हिर्स, उनकी हिर्स दुनिया से फरागत ना पाएगी, उनकी हिम्मत दुनिया के सिवा किसी तरफ ना जाएगी, बस दुनिया ही दुनिया। उनकी मोहताजी साबित है, मोहताज है, जो तुमको मजीद की जरूरत है मोहताज हो, वो तो उस सूरत में है जबकि गना के बाद वो किसी का मोहताज ना हो, किसी से तमा न रखे। जब तुमको तमा लालच लालच आ रही है तो तुम तो मोहताज हो, वो तुम तो बात मजा। मैंने भी सुना चुका, नहीं ये बात नहीं कही थी मैंने भी, जितनी शरह की जाए कम है इस किताब की, 10 जिल्द में शरह हो चुकी है इस किताब। तमा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु गए बसरा की जामा मस्जिद में, उनकी किताब भी आई है बहुत जबरदस्त हसन बसरी की। बस गए जामा मस्जिद में, सब लोग वास कह रहे थे, कुर्सी बैठे हुए वास कहा, तुम लोग किसकी इजाज़त से वास कह रहे हो? इसी वजह से लिखा है फतुल बारी, उन्होंने लिखा है, तफहीमान ने लिखा है कि वाज में भी अदालत की शर्त है, उसमें भी तहकीक होनी चाहिए, अनाप शराब वाज कहना ये जो चाहे, अब साइकिल सिखाए कि दो चार में मौत हो जाए तो कहीं जायज है, तो अनाड़ी पर से तो वाज को होके दे गुमराह हो जाए तो जायज हो जाएगा, सिखाने के लिए अनाप शराब जो भी जाए बोले बाद में वाज जायज नहीं। चावल इला सब हुज्जत है हम लोगों के लिए, वाज के लिए भी अदालत ही शर्त है, वादी तो असर है, अल्लाह वादी तो कहता है, पूरा कुरान वाद है, नबी वाइज है, उसमें आप जो चाहे जिसको चाहे बैठा दें वाइज। इधर मुस्लिम के जलसे में वहां हबीब वहां से आदमी गए, बहुत इतनी ही कहा भाई हदीस बगैर रावी की ना बयान करो, है कि आप थे ताकि आप नहीं जो चाहे किसी ने कुछ कहा आप हुजूर की तरह मंसूब कर दें। नसब के अंदर जो वईद है कि जो किसी नसब का ना हो उस नसब की तरह मंसूब करे, फल यह तबा मकदमे ना है कि नहीं, इसे हदीस के बारे में भी है। डरो हजरत इमाम अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब हदीस शुरू करते थे काला बेहोश हो जाते थे, माने काला और कमा काला और हगरे हदीस, ऐसे हुजूर ने फरमाया या ऐसे फरमाया, डर करके बेहोश। हुजूर की हदीस नकल करना हम सब लोगों के लिए मुसीबत, हम लोग बहुत इम्तिहान में हैं, हम लोग पूरे इम्तिहान में हैं, जो बयान कर रहे हो वाकई है भी हुजूर ने फरमाया भी है कि नहीं है। फरमा दें उनके नफूस पर हिर से गालिब हो गई, तो हजरत अली आए जो आवाज कह रहे थे, बुलाया हसन बसरी को, हसन बसरी की तफसीर आई, बड़ी जबरदस्त आदमी है, मशहूर है, सईद ताइफा है वो, इस जमात के सरदार तो हसन बसरी, उनको भी बुलाया, तुम किसकी इजाजत से बात कह रहे हो? हजरत अली ने कहा हाँ इसमें सुना चुका, खामोश है, कहा मैं इम्तिहान लूंगा, तो उन्होंने भी कहा लीजिए इम्तिहान, भाई जुरास की, उन्होंने कहा लीजिए मैं कुछ पूछूंगा, पूछिए क्या दुनिया में सबसे बेहतरीन चीज क्या है, कहा वरा पारसाई, बेहतरीन चीज दुनिया पारसाई, दुनिया में जिसे पारसाई अख्तियार कर लिया सबको वो पा गया, और कहा सबसे बुरी चीज क्या है, कहा तमा लालच, ये तमा सबसे बुरी चीज, कहा पास जाकर पास कहो, इतना ही मिंतान हो गया, मैं इंटरव्यू का लफ्ज कह देता हूँ, अरे आता नहीं मुझे कहने का, अरे थोड़ा दबाड़ी में इंतजान होता है ना, लोग कहते हैं दबाव उसमें वो डरते हैं लोग, बहुत से लोग तहरीर पास हो जाते हैं उसमें फेल हो जाते हैं, इम्तिहान लिया। और उन्होंने भी कहा कहिए पूछिए, हजरत अली से कहा पूछिए सबसे बेहतरीन चीज क्या है दुनिया में, वरा
पारसा है। अल्लाह हम सब लोगों को पारसा बना दे। पारसा बहुत बड़ी चीज है, सब तरो सब इसीलिए सभी मसारे ये सब यूनिवर्सिटियां और जामियात दारुलूम खानकाहें सिर्फ इसी पारसाई के लिए, पारसाई आ जाए दिल में। हजरत थाई भी पारसाई के लिए गए थे मक्का मुकदमा, हजरत थाई साहब की खिदमत में गए थे, माँ गंग वही गए पारसाई के लिए, माँ कासिम साहब गए पारसाई के लिए, हजरत थाई साहब गए। मां याकूब साहब भी गए थे, हजरत मां याकूब सदर मदरसी दारुल देवबंद, तो हजरत मां रशीद अहमद साहब वही कहा कि हजरत भाई साहब से कि हजरत हम लोग जा रहे हैं मदीना मुनव्वरा, सब हो चुका रहा होगा इतनी आपके खिदमत में रहेंगे। मां याकूब साहब सदर मदरसी दारुल देवबंद हजरत थानी के उस्ताद मदीना मुनव्वरा नहीं गए, कहा हजरत भाई साहब खिदमत हो आए रहे होंगे, कहा हाँ रहे लेकिन कोई बोलेंगे नहीं। अल्लाह ये इम्तिहान, जो सदर मसीह दारुल देवबंद का हो बोलना ही उसका काम है। हदीस तफसीर बोलते थे बहुत, हजार साहब चूंकि पीर थे अगरचे इस्तराही आलिम नहीं थे, मतलब देवबंद था ही नहीं इस्तराही का, तो उलमा के उस्ताद थे। कहा ठीक है बैठे रहे लेकिन बोलेंगे नहीं कुछ। नहीं। जब हजरत गंगोही वापस आए तो हजरत थाई साहब कहा कि मौली साहब से कहा गया था कि बोलेंगे नहीं, कोई आता था तो मुझसे पहले वही बोलने लगते थे, ये पीर बनाया था तो सुनना पड़ेगा, नहीं कह सकते कि आप इस राह आलिम नहीं, सुना उन्होंने। इसके बाद तो माथा ने लिखा है कि शेख इतना कामिल था कि उनको कहां से कहां पहुंचा दिया उसी हालत में, यानी एक शर्त रखी थी उनको पूरा नहीं किया उन्होंने। लेकिन अल्लाह ताला हम सब लोगों को सही तरीक को समझने की भी तैयारी है। बड़ी बात बड़ा, और सबसे बुरी चीज क्या है तमा, ये लिख रहे हैं कुलूब उनके नफूस पर हिर्स गालिब हो गए, ये जालिमीन है, माल है लेकिन जालिमीन में से है, उनकी हिर्स दुनिया से परागण ना पाने देगी, उनकी हिम्मत दुनिया के सवा किसी तरफ ना जाएगी, बस दुनिया ही दुनिया, उनकी मोहताजी साबित है, मोहताज है करोड़पति, मोहताजी तो है क्या है, मोहताजी तो है, अगरचे जाहिर में गनी है लेकिन दिल के एतबार से फकीर है, उनका किदान मुझे उनकी जिल्लत जाहिर है अगरचे देखने में मुअज्जल है, दिल कुछ नहीं। ये लोग दुनिया से सैर ना होंगे, उनकी तरफ से मस्त ना होंगे, उनकी तरफ से सुस्त ना होंगे, असबाबी दुनिया उनके साथ बाजी करते हैं, उनके मुतफर्रिक रब हो रहे हैं, मुतफर्रिक बहुत से रब हैं इनको माना हो। ये लोग चौपाओं की तरह हैं, चौपाओं का हाथ भूता रहता है सब रहता है, बल्कि उनसे भी ज्यादा गुमराह यही लोग हैं गाफिल, इनके दिलों में याद रखने की और नसीहत सुनने की जगह नहीं है। शायद ये नहीं सुनाया मुझे, उनके दिलों में इल्म के याद रखने की और नसीहत सुनने की जगह नहीं, फुर्सत नहीं, इसकी फुर्सत नहीं। बस बहुत ही कम उनके आमाल मकबूल होते हैं, उनके अहवाल साफ होते हैं, क्योंकि अंदेशे फख्र उनके दिलों में बस रहा है, अंदेशे फख्र उनके दिलों में बस रहा है, उसी चक्कर में अब मैं फकीर हो जाए क्या होगा क्या नहीं। उनके अहवाल साफ होते हैं क्योंकि अंदेशे फख्र उनके दिलों में बस रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद है जिसके दिलों में अंदेशे फख्र जागुजी हो उसका अमल बहुत ही कम मकबूल, हर वक्त इसी में है कि अब हुआ अब तबाह हुए।
मारथान में पढ़ना थे मुंह तू खबर मुंह तू क्यों बनते हो, कोई मुसीबत है तो पहले ही क्यों आ गए, ये वाक्य वो कहा नहीं कहा क्यों मुंह तू ये हमें खुद सुना दे मुंह तू खबर मुंह तू मरने से पहले क्यों मर रहे हो, आएगा देखना इस वक्त मुतमिन रहो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है जिसके दिल में अंदेशे फख्र जागुजी हो उसका अमल बहुत ही कम मकबूल होता है, पर जो ईमानदार उससे आफियत में हो जिसमें वो फंसे हैं और उस आफत से सालिम हो जिसमें वो भर रहे हैं और उनके कुदरत पाक हो जिसमें वो भर रहे हैं उस पर वाजिब है कि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे कि इस फल पर जिसके साथ उनको मखसूस किया और अपने अता से उन पर इनाम किया, और जब ऐसे लोगों को देखे तो कहे अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी आफ़ानी मिम्मा, जो ऐसे लोग मुब्तला हों इस चीज में तो जैसे और बीमारियों के लिए कोई बीमारी में हो तो उसे उसे इन लोगों की अल्लाह का शुक्र है कि हमको इस बीमारी से बचाए रखा है उसको और अपने आता से उन पर, और जब ऐसे लोग देखे तो जैसे मरीजों को देखे दुआ पढ़ी जाती है, ये भी मरीज हैं दुनिया के हिर्स के तमा के, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी आफ़ानी मिम्मब्तलाक व फ़ज़लनी अला कसीरिन मिम्मन ख़लक़ तफ़ज़ीला, जैसा जब किसी ऐसे शख्स को देखता है जिस पर मुसीबत होती है तो अल्लाह की हम्द करता है जिसने तुझको आफियत दी, उस वक्त अपने मौला के इनाम का मुशाहदा करता है, इसे तुझ पर वाजिब सदावार है कि अल्लाह का शुक्र करे जब तुझको असबाब दुनिया उसमें फंसे से आफिया नसीब हुई हो। इन हम बनाया इन पर राम करो, अल्लाह ने तुमको आफिया दिए इसे इस पर शुक्र अदा करो, इन हम अहले बनाया इसी में फंसे हुए हैं आगे नहीं बढ़ना है, जब तुझको असबाब दुनिया उसमें फंसे हुए आफिया और दूसरों को मुब्तला करे और उनको हकीम न समझ, लेकिन उनको हकीम न समझो बल्कि बजाय हकीम समय उन पर रहम करो, रहम की दुआ करो अल्लाह इस बला से इसको निकाले, लेकिन कितनी तालीम कितनी मुफ्त सी दरमियानी तालीम, क्योंकि इसमें था कि उनको जरिए समझते नहीं, नहीं और दूसरों को उनको हकीम न समझे बल्कि बजाय हकीम समझने के उन पर रहम कर और बजाय बददुआ के उनके लिए दुआ कर, आर बिल्ला हद मारूफ अरफी के फेर का इतला कर जो सराफा मारूफ यानी नेकी थे। किस्सा यह कि एक बार हद मारूफ करफी अपने यारों के साथ दलदले में दलदले से गुजरे, क्या सुनाया था किस्सा यह कि एक बार मारूफ करफी रहमुल्ला बहुत अपने यारों के साथ दलदले पर से गुजरे, उनके यारों ने दलदले पर एक जलसा देखा जो कि अहले लह व लईब व निशात था, दूसरी कश्ती से जाना हो रहा था, सबने आज क्या कि ए उस्ताद उसके लिए बद्दुआ कीजिए इस कश्ती वालों के लिए, आपने दोनों हाथ उठाकर किया या अल्लाह तूने जैसा उनको दुनिया में खुश किया है आखिरत में भी उनको खुश रख, अभी तो बड़े चक्कर पड़ गए दुआ दे दिया इनको। देखिए यारों ने अर्ज किया, यारों का तर्जमा बहुत हम लोग यारों कहाँ बोलते हैं माथानी लिख रहे हैं तो खुश है, यारों ने अर्ज किया कि ए उस्ताद हमने तो बद्दुआ को कहा था, आपने फरमाया कि जब अल्लाह आपने फरमाया कि जब अल्लाह को आखिरत में खुश रखना मंजूर होगा तो उनकी तौबा कबूल, तो उन्होंने बद्दुआ कहा था आपने तो दुआ कर दिया, तो फरमाया कि जब अल्लाह को आखिरत में खुश रखना मंजूर होगा तो उनको तौबा का यहाँ तौफीक दे देगा, तो दुआ ही किया हमने, बद्दुआ करने कहो तो दुआ किया, आपने फरमाया जब अल्लाह को आखिरत में खुश रखना मंजूर होगा तो उनको तौबा की तौफीक है, तुम्हारा इसमें क्या नुकसान है, अगर ये जो लहो लईब वाले मुत्तकी हो जाए और जन्नत से तुम्हारा क्या नुकसान है। उसी वक्त उस जलसे के लोग खुशकी में आए दुआ को बोलोगे, और मर्द एक तरफ उतरे और औरतें दूसरी तरफ उतरी और दोनों पाक साफ हुए, तौबा करते हुए अल्लाह की तरफ मुतवज्जा हुए और उन्हें मारूफ करफी की बरकत से बड़े बड़े आबिद और जाहिद पैदा हो गए, वे नाचने गाने वाले लोग नहीं, जैसे दुनिया में इनको खुश रखा नाच गाना आखिर में भी इनको खुश रखिए, तो आखिर में कब खुश रहेंगे जब इसको फजूल छोड़ेंगे
और तकवा है करीम। और उन्हें हजरत मारूफ करखी की बरकत से बड़े बड़े आबिद और जाहिद हुए। पर जब गुनहगारों पर नजर पड़े, बस तालीम कर रहे हैं, बस जब गुनहगारों पर नजर पड़े तो ये समझ कि इल्म अदली और मशीयत कतई में उन पर यूं ही हुक्म हो चुका है, अगर तू ऐसा न करेगा तो उस पर अंदेशा है कि ऐसी इम्तिहान में तुम न फंस जाओ। तो उनको जलील न समझो, जलील न समझो, और उनकी तरह तू भी दूर न डाल दिया जाए। ऐसे बहुत एहतियात, गुनहगारों से भी एहतियात, उनको जलील न समझो। ये समझो कि अल्लाह के यहाँ यही लिखा हुआ है इनके लिए, बस इतनी तक कर सकते हो। शेख इशाद सुन के फरमाते हैं, ईमान वालों की ताजीम कर। फिर दूसरी नसीहत, शेख अबुल हसन रहमतुल्लाह अलैह का इशाद सुन के फरमाते हैं, ईमान वालों की ताजीम कर अगरचे वासी व गुनहगार ही क्यों न हो। दिल में ईमान है उनकी ताजीम करो और उनको नेक बात बतला, ये है नेक बात बतलाओ, उनको जलील न समझो। और बुरी बात से मना कर और उनसे मिलना अगर छोड़े तो वो भी शफकत से हो, अगर मिलना छोड़े शफकत से, ताकि मेरे छोड़ने से हो सकता है इस पर असर हो, आई नेक हो जाए, इसलिए छोड़ो, उनको जलील समझ के ना छोड़ो। उनसे मिलना अगर छोड़े तो वो भी शफकत से हो, ना अपनी बड़ाई जताने के लिए कि मैं बड़ा हूं इसे मिलना नहीं जाए। शफकत ये है कि हमारा मिलना, शफकत ये है कि हमारे मिलना, हमारे मिलना जुलना से छोड़ने से उसको तंबी होगी, इसलिए तो छोड़ सकते हो और राह रात पा जाएगा। ये थर्मी लिखा है, शफकत ये कि हमारे हमारे मिलना जुलना छोड़ने से उनको तंबी होगी और राह रात पा जाएगा। जरिए समझ नहीं बल्कि इसलिए से हो सकता है तंबी हो जाए राह रात। और ये भी शेख रहमतुल्लाह कौर है, अगर मोमिन आसी का नूर जाहिर हो जाए तो जमीन व आसीमान के दरमियान तमाम फिजा को भर दे, वो कम न समझे। ईमान तो है, मासियत है, ईमान उसके कल में है, मासियत आला पर है, ईमान उसके कल में है। तो उस मर्द आसी रजल आसी का ईमान का नूर अगर हो सूरज से ज्यादा रोशनी आ जाए, बहुत बड़े लोग हैं मुझे। और ये भी शेख रहमतुल्लाह कौल है कि अगर मोमिन आसी का नूर जाहिर हो जाए तो जमीन व आसमान के दरमियान तमाम फिजा को भर देवे, तो मोमिन मुती की क्या हालत होगी। जो मोमिन आसी गुनहगार मोमिन का ये दर्जा है, इस वजह से किसी को जलील न समझना। अहले ईमान अगरचे अल्लाह से गाफिल हों, उनकी ताजीम के लिए अल्लाह का कौल इतना बस है, सुम्मा औसल किताब अल्लज़ी इस्तफ़ैना बिल्लाह, इतने ही काफी है कि अल्लाह ताला ने उनको अपना वारिस बनाया है, और असला है ना, सुम्मा औसल किताब अल्लज़ी इस्तफ़ैना बिल्लाह, यानी फिर वारिस किया हमने किताब का उन लोगों को जिनको हमने बरगुजिदा किया अपने बंदों में से, सो बात तो उनमें अपने जान पर जुल्म करने वाले हैं और बाद बीच की चाल चलने वाले हैं और बाद नेकियों में बढ़े हुए हैं, आसी हैं, बाद मुक्तसिद हैं, बाद साबिक हैं। तीन, अब तीनों को अल्लाह ने अपना वारिस बनाया है। मालूम है जैसे साबिकुन वारिस है खुदा के, वैसे ये गुनहगार भी ईमान वाले ये भी वारिस हैं खुदा के। अभी जिसके 6 लड़के 10 लड़के हैं, हाँ तो लड़के ही उसके। बावजूद सो ख्याल कर कि बावजूद जालिम होने के उनके लिए इस्तीफा किस तरह साबित फरमाया, चुन लिया अल्लाह ने इनको भी, जब चुन लिया तो उनका दर्जा बढ़ गया। जुल्म उसका सबब करा नहीं, उनको बुजुर्गी से या वैसे किताब से निकाल, ये नहीं किया कि अगर उन्होंने जुल्म किया तो वरासत से निकालने कहीं नहीं आया, अल्लाह ने वारिस बनाया नहीं, गुनाह से निकाल दिया, ये कहीं नहीं आया। जानना चाहिए कि उसके मुल्क में जरूर ऐसे बंदे भी होने चाहिए जो मुस्तहिक इल्म और मुहर रहमत और मगफरत व कुछ हुआ। इस हदीस को समझ कर फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम उस ज़ात पाक की जिसके कब्जे मेरी जान है, अगर तुम गुनाह न करते तो अल्लाह ताला तुमको नापाक करके दूसरी कौम को जाहिर करता, जो गुनाह करते फिर इस्तगफार करते फिर अल्लाह उनको बख्शता। और फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
मेरी शफात अहले कबाइर के लिए है मेरी उम्मत में से। इन हदीसों में वसात रहमत, माथा नहीं लिख रहे हैं, इन हदीसों में वसात रहमत हिकमत वकूए मासी का बयान करना मकसूद है। कोई ये ना समझ जाए कि गुनाह से अल्लाह और रसूल खुश होते हैं, हाशा वकल्ला। किस में दूं इधर जालिम लोग का दूसरा जखीरा जमा करना मुक्तसिदीन यानी बीच की चाल चलने वाले का है, और वो लोग हैं कि दौलत बढ़ाने और शेखी बघाने और बड़ाई जतनाने के लिए जखीरा नहीं करते, वो तो वो ऐसा करते हैं, बल्कि मोहताजी में अपने इस तरह का हाल मालूम किया और समझे कि अगर जखीरा नहीं करते तो उनका ईमान ढल जाएगा, इस वजह से उन्होंने माल जमा। इसलिए हो सकता है कि माल न होने की वजह से हमारे ईमान में फर्क हो जाए, इस नियत से उन्होंने जखीरा किया ताकि ईमान बाकी रहे। ये तो अच्छे लोग हैं, बस उन्होंने इसलिए जखीरा कर लिया कि मुतवक्किलीन के हाल की उनमें हिम्मत नहीं है, और जानते हैं कि हम मकामी यकीन से आजीज हैं, इसमें भी तवाज़ु इनके साथ। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाए कि मोमिन कवी अल्लाह के नज़दीक मोमिन ज़ईफ से अच्छा है, और यूं सभी अच्छे हैं पर मोमिन कवी वो है कि उनका नूर यकीन रोशन हुआ, बस उन्हें यकीन कर लिया कि अल्लाह ताला पर मेरा रिस्क जरूर मेरे पास पहुंचाएगा, खा वह जखीरा करे या ना करे। अगर मैं जखीरा ना करूंगा तो अल्लाह मेरे लिए जखीरा करेगा। जखीरा वाले अपने जखीरों के हवाले किए जाते हैं, और तवक्कुल वाले अल्लाह के हवाले हैं और किसी शय पर हवाले नहीं किए गए। सो मोमिन कभी वो शख्स है जो असबाब का सहारा न करता हो, खा असबाब में हो या न हो, और जो मोमिन ज़ईफ है वो अगरचे असबाब में दाखिल है तो उनका कुछ सहारा समझता है, अगर असबाब से खारिज हो तो उनकी तरफ निगरान है। इसे किस्म सूब जखीरा रखने वाले के अतबार से वो लोग हैं जो साबिकीन हैं, ये दरमियानी लोग थे कि जो समझते हैं कि हम कमजोर हैं, इस वजह से माल रहना चाहिए ताकि हमको इत्मीनान हो। ये भी कितनी इतदारी तारीफ। सोम कौन लोग हैं, किसमें सोम इस देखा, किसमें सोम जखीरा रखने वाले न रखने के अतबार से वो लोग हैं जो साबिकीन हैं, यानी मराती में बढ़े हुए हैं। वो लोग वो हैं कि अल्लाह की तरफ बढ़ गए क्योंकि उनके दिल उसके मासूम खालिश हो गया, दिल खाली हुआ अल्लाह की तरफ आगे बढ़ गए। ये साबिकुन, ये साबिकुन कहा जाता है बढ़ने वाले। बस उनको मवाने अल्लाह से न रोक सके, ये जो माने आते हैं दुनिया में रोक नहीं सके, वो आगे बढ़ते ही गए। और अलायक अल्लाह से गाफिल न कर सके, अलायक चाहे गना के हों या फख्र के हों, दोनों अलायक हैं। गना से भी अलायक आते हैं और फख्र से न ये माने हुए न वो माने अपना रास्ता तय करते रहे, बस अल्लाह की तरफ दौड़ पड़े, क्योंकि उनका कोई अमर माने न था और लोगों को अल्लाह से सिर्फ गैरुल्लाह के ताल्लुक की कोशिश ने रोक रखा है। जब उनके कुलूब अल्लाह की तरफ जाना चाहते हैं वो ताल्लुक उसी चीज की तरफ खींचता है जिसकी तरफ ताल्लुक है, बस वो वापस लौट आते हैं और उसी चीज की तरफ मुतवज्जे होते हैं। सो दरगाह बेनियाज ऐसे शख्स को नसीब नहीं होती जिसकी आदत है। बार आरफीन का कौल है, या तो ईमान गुमान करता है कि तुझको पीछे से कोई चीज खींच रही है और तू खुदा की दरगाह में पहुंच जाए, यौम ला यन्फो मालू वला बनून इल्ला मन अतल्लाह, तुम अपने काम में लगे रहो, अपने दिल की दुरुस्तगी में लगे रहो, कुछ काम नहीं आएगा, तो औलाद के चक्कर में माल के चक्कर में अपना नुकसान न करो। अल्लाह ताला यौम ला यन्फो मालू वला बनून इल्ला मन अतल्लाह, यानी न नफा देगा माल औलाद उस दिन मगर जो लाया अल्लाह के पास कलबे सलीम। कलबे सलीम वो है जिसको सवाए हक ताला के किसी से ताल्लुक न हो। और फरमाया अल्लाह ताला ने तुम्हारे पास अकेले आए जैसा हमने तुमको अव्वल बार पैदा किया, इसे मालूम होता है कि खुदा के पास आना वहां तो रसाई होना बेदीन उसके मुमकिन नहीं, तो कुल मासवा से जुदा हो जाओ, अल्लाह के हो जाओ, कलबे सलीम हो जाएगा। अलम यजीद के यतीमन फावा, यतीम हुए तब ठिकाना दिया, ये इस्लाह कर रहे हैं। बहुत ज्यादा जाल अपने साबित किया, हिदायत दिया, यतीम पाया तो अल्लाह ने गना दिया, तो अपने को इस गना से निकालो तो अल्लाह तुमको गना देगा। समझिए,
अल्लाह ने अलम यजीद के यतीमन पावा, यानी क्या अल्लाह ने तुझको यतीम नहीं पाया फिर ठिकाना दिया। इससे मालूम हुआ कि अल्लाह ताला अपने पास जब ही ठिकाना देता है जब मासवा से यतीम हो जाए दिल से। और फरमाए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इन अल्लाह फितरी, अल्लाह ताक है दोस्त रखता है ताक को, यानी उस कल को दोस्त रखता है जो मखलूक की आमेरी से पाक हो। बस ये कुलूब अल्लाह के हैं और अल्लाह के साथ हैं, उन्होंने अल्लाह को तसल्लुफ करने दिया, बस उसने उनके नकूस की तरफ नहीं हवाला किया और उनको उनके तदबीर पर नहीं छोड़ा। सो ये लोग दरबार वाले हैं, दरबारी लोग हैं, उनके साथ एहसान से मामला किया जाता है। मखलूकात उनको अल्लाह से जुदा नहीं करती और हुस्न आरियती उनको अल्लाह से गाफिल नहीं करती। इस मजमून में बहुत बहरहाल ये ऊंचे दर्जे के लोग जिन्होंने असबाब से कतअ नजर करके अल्लाह की तरफ तवज्जो किया और आगे बढ़े तो अल्लाह ताला उनको रायगा नहीं फरमाएगा, अल्लाह भी उनको अपनी मोहब्बत से मामूर फरमाएगा। इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम ला यन्फ़ौ मालुम वला बनून इल्ला मन अतल्लाह बिकल्बिन सलीम। ये रोगा कल्ब, कल्ब सलीम का तर्जमा शेख हुसैन ने किया है, जिसमें रोग न हो। अल्लाह हम सब लोगों के कुलूब को पाक सा। अल्लाह में बहुत मशहूर दुआ है, अल्लाह में तहिर कल्बी अन गैरिक व नव्विर कल्बी बिनूर बाकी, हमारे कल्ब को गैर से पाक कर दिए और अपने नूर मार्फत से मुनव्वर कर दिए। ये दुआ बहुत मशहूर है, मासिद्दीक साहब को भी हजरत ने बताई। अल्लाह में तहिर कल्बी अन गैरिक, सुकून इसी में है बोल साहब, इसके अलावा में सुकून नहीं है। सुकून तो बस अल्लाह ताला से ताल्लुक ही में है। अल्लाह मुतहिर कल्बी अन गैरिक व नव्विर कल्बी बिनूर मारफत, ये जरूर पढ़ना चाहिए। अल्लाह ताला हम सब लोगों के तीन किस्में बनाई है माल के एतबार से, अल्लाह ताला हम सब लोगों को साबिकी में माल की नफी नहीं किया, माल नहीं रखते ये नहीं किया, नजर नहीं रखते माल पर। एक आदमी जा रहा था, मैंने सुना मां मोहम्मद अमर साहब से, बहुत गाता बताया जा रहा था, बहुत कहत था उस वक्त। तो किसी ने कहा भाई दुनिया परेशान है कहत की वजह से, तुम गाते बजाते चले जा रहे हो। कहा भाई माँ मोहम्मद अहमद साहब, उसने कहा तुम नहीं जानते हमारे मालिक के इतना गल्ला भरा हुआ है, इतना गल्ला है रखा हुआ, हमको क्या फिक्र है। कहा उनको चीख निकल गई और कहा कि इसको अपने मालिक के गल्ले पर इतना इत्मीनान है, तुमको अपने मालिक के गले पर इतना नहीं है। अल्लाह कहते सब कुछ है, इस वजह से अल्लाह को भरोसा बहुत। हमारे हजरत फरमाते थे कि दो चीजें इख्तियार करो पा जाओ कामयाब, तवक्कुल और तवाज़ो। तवक्कुल से अल्लाह से ताल्लुक दुरुस्त हो जाएगा और तवाज़ो से मखलूक से। सुएल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन अक्सर मा युखिल जन्नत, जन्नत में किस चीज से लोग जाएंगे, हुजूर सवाल किए गए। फरमाया तक्वल्लाह व हुस्नुल खुल्क, तक्वल्लाह वही तवक्कुल अल्लाह पर भरोसा, हुस्नुल खुल्क, ये दो चीजें हैं जिसे जन्नत में लोग करती है। अल्लाह ताला हम सब लोगों को ये सिफात पैदा फरमाए, जो खानकाह की और जो ऐसी जगहों की बुनियाद है मौलाना तवक्कुल, कोशिश तो करे आदमी अल्लाह पर भरोसे, बतकल्लुफ करे इंशाल्लाह जरूर। हदीस में आता है कि जो सब बतकल्लुफ कोई चीज इख्तियार करता है तो अल्लाह ताला उसको हक से बना देते हैं। तवादो है नहीं, लेकिन तवादे की सूरत तवक्कुल है, तवक्कुल की सूरत अल्लाह तवक्कुल भी देता है। रियाज़ुस सालिहीन में लिखा हुआ है, और हजरत वगैरह तो बयान ही करते रहते हमेशा, सूरत बनाओ, ख्वाहिश जाहिर करो, अल्लाह से मांगो, अल्लाह ताला तवक्कुल भी देगा, तवादो भी देगा और वहां की नेमतें भी देगा इंशाअल्लाह। दुआ के लिए हमारे लिए बच्चों के लिए सारी उम्मत के लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इस तरीक पर जो अल्लाह ताला ने अपने रसूलों के जरिए से भेजा है तरीक, उस तरीक पर हमको चलने की तौफीक बराबर फरमाए। जाहिर की इस्लाह, बातिन की इस्लाह, दिल की इस्लाह, आंखों की इस्लाह, इन तमाम चीज़ों की इस्लाह
सब अपने बस में है, कुव्वत में है, कोई ऐसी चीज नहीं है जो हम ना कर सकें। अल्लाह हमको तौफीक दे। अल्लाहुम इन्नी अस्अलुका तौफीक लिमहाबिक मिन अमाल वसिदक तवक्कुल अलैक वहुस्न ज़न बिक। हकीम फामुल्ला साहब बहुत रो रहे थे हजरत के वफा के बाद, उन्होंने कहा क्यों इजहार रोते हैं, कहा ये दुआ कौन बतलाएगा हम लोगों को अब। अल्लाह इन्नी अस्अलुका तौफीक लिमहाबिक मिन अमाल वसिदक तवक्कुल अलैक वहुस्न ज़न बिक। इस दुआ को रोते थे और रोते थे। अल्लाह हम सब लोगों को इस दुआ को करने की तौफीक फरमाए और कबूल भी फरमा ले। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम बिरहमतिका अरहमर राहिमीन बिहुर्मति सय्यिदिना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।